ये वीडियो मैंने स्पेशली उनके लिए बनाई है जिनको समुंदर से बिल्कुल भी डर नहीं लगता, क्योंकि अर्थ पर एक जगह ऐसी है जहां माउंट एवरेस्ट भी पूरा डाल दोगे फिर भी उसकी पीक बाहर निकलेगी। हाँ, ये जगह है मरियाना ट्रेंच। इसकी डेप्थ लगभग 11 किलोमीटर है। यहाँ प्रेशर इतना एक्सट्रीम है कि नॉर्मल ह्यूमन बॉडी तो सर्वाइव ही नहीं कर सकती। और सबसे क्रेजी बात, हमने स्पेस को समझने में बहुत ही प्रोग्रेस की है, लेकिन अर्थ के डीप ओशन को, डीप समंदर को हमने बिल्कुल भी अच्छे से एक्सप्लोर नहीं किया है।